अस्सलाम वालेकुम। गोट लाइफ लैंड से फरहान अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। सिटी समुंदरी, गोजरा रोड, नज़द वापा ग्रिड स्टेशन। जैसे कि आपको इस बात का इल्म है कि मौसम की ना जो चेंजिंग हो रही है, गर्मी का मौसम ख़त्म हो रहा है, तो चेंजिंग में बहुत सारे जानवरों को ना प्रॉब्लम आती है। नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, आँखों से पानी, चीज़ों के लिए हमारा जो जानवर है ना, ये अपनी प्रोडक्शन जो है ना, ये ख़त्म कर देता है। तो इसमें कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिनके फिफरों को मसला बन जाता है। वो महीने डेढ़ महीने में किसी शदीद बीमारी का शिकार हो जाते हैं और उसी बीमारी की वजह से वो ज़ाया हो जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक ना बड़ा आसान टोटका बताने लगा हूँ, जिसमें ना कोई 4-5 चीज़ें आ जाती हैं कि आपने उस टोटके का कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे तैयार करना है। नंबर 1 के ऊपर, अगर आपके जानवर को खुश खांसी है जिससे वो खांसता है, ठीक है, पहले मैं ना आपको ज़रा खांसी की बता दूं, तरीफ बता दूं, खांसी हम कैसे कहते हैं, आपने उसकी तशखीस कैसे करनी है। खांसी का जो मामला है ना, एक तो जानवर वैसे रूटीन के मुताबिक दिन में ना 3 से 4 दफ़ा अपना गला साफ़ करता है, उसको हम खांसी नहीं कहते। नंबर 2 के ऊपर, एक जानवर जो है वो जब भी उसको कोई चीज़ खुराक वगैरह डाली जाती है तो वो काफ़ी टाइम तक खांसी लेता है, उसको हम खांसी कहते हैं। और खांसी के मामलात में जानवर जो है ना, ये आस्ता आस्ता अपनी खुराक कम करना शुरू कर देता है। जब आस्ता आस्ता अपनी खुराक कम करना शुरू होता है, जानवर वीक हो जाता है। वीक होने के बाद अगर वो छेती प्रेग्नेंट ना होगा, अगर वो प्रेग्नेंट होगा तो वो फिर बच्चे गिरा देगा। तो लिहाजा जब पहले तो आपने ये तशखीस करनी है कि जानवर वैसे जैसे हम रूटीन के मुताबिक अपना गला साफ़ करते हैं, ऐसे जानवर अपना गला साफ़ कर रहे हैं जब वाकई उसको खांसी है। अगर आपके जानवर को खांसी है और वो खांसी नहीं जा रही, और दूसरे नंबर के ऊपर आपने कोई भी लिक्विड चीज़ दी है मुंह पकड़ के, जैसे हमारा वो आदमी दे रहा है, तो उसकी वजह से जानवर को खांसी आ गई है, तो फिर आपने ना ऐसा करना है कि खांसी का इलाज क्या करना है। एक रोटी का छोटा सा टुकड़ा लेना है, मिसाल के तौर पे जो हमारी रूटीन के मुताबिक रोटी बनती है उसका तीसरा हिस्सा आपने ले लेना है, उसको गर्म कर लेना है, इतना गर्म हो कि आपके हाथ जले, वो ज़बरदस्ती मुंह पकड़ के आपने अपने जानवर को देना शुरू कर देना है, उससे उसकी जानवर की खांसी ख़त्म हो जाएगी। नंबर 2 के ऊपर आपने बेसन लेना है, बेसन की पिन्नी बनानी है पानी लगा के, ठीक हो गया। ये जो बेसन हम पकौड़ों वगैरह में इस्तेमाल करते हैं, तो जब आपने बेसन की पिन्नी बना ली तो उसको आपने अपने जानवर को वो दे देनी। वो पिन्नी आपकी कितनी हो, तकरीबन एक आम जितना हमारा लड्डू होता है ना, 50 से 60 ग्राम की, वो आपने रूटीन के मुताबिक ना 3-4 दफ़ा अगर आप उसका इस्तेमाल करेंगे तब भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। गरम गरम रोटी के टुकड़े का 3-4 दिन तक आप इस्तेमाल करेंगे तब भी आपके जानवर की जो खांसी है ना, पुरानी से पुरानी खांसी, वो ख़त्म हो जाएगी। अच्छा, अब आपके जानवर को मौसम चेंजिंग की वजह से उसके जिस्म में दर्दें शुरू हो गई हैं, नज़ला ज़ुकाम वगैरह आ गया है, तो इसके लिए आपने इसका क्या हल करना है, क्या इलाज करना है। उसके लिए आपने ऐसा करना है कि 3-4 चीज़ें जो हमारी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे, उनका आपने ना मिक्सचर बनाना है, ठीक हो गया। वो 3-4 चीज़ों को आपने जब मिक्सचर बना लिया तो फिर आपने वो अपने जानवर के सामने रखना है कि वो अपनी ज़ुबान के साथ उसको चाटे, वो मुंह पकड़ के नहीं आपने देना। उसमें आपने एक तो अलसी लेनी है, नंबर 1 के ऊपर अलसी, तकरीबन 100 ग्राम आपने अलसी ले लेनी है, 100 ग्राम आपने मलट्ठी ले लेनी है और 100 ग्राम आपने पूजा मिश्री ले लेनी है, ठीक हो गया। और उसमें 100 ग्राम आपने ना गुड़ डालना है। ये 4 आइटमें होगी, 400 ग्राम हो जाएगा। इसकी आपकी बनेगी 4 खुराकें। वो 4 खुराकें आपने अपने जानवर को देनी है। तो अल्लाह के फजल से ये जो 4 खुराकें आप जब अपने जानवर को देंगे ना, तो इंशाअल्लाह ताला बाफजल खुदा आपका जो जानवर है, ये जो नज़ला ज़ुकाम रेशा जी मौसम की जो चेंजिंग की वजह से आने वाले मामला आता है, इससे बिल्कुल आज़ाद हो जाएगा और जानवर आपका रिकवर हो जाएगा। तो आज का हमारा टॉपिक ये था कि अगर मौसम की चेंजिंग की वजह से या वैसे आपके जानवर को नज़ला ज़ुकाम का मामला आ जाता है तो आपने फ्री कैसे हल करना है और देसी फार्मूले से आपने कैसे हल करना है,
इसके अलावा अगर आप इंजेक्शन के साथ उसका इलाज चाहते हैं तो वो आप हमें कमेंटों में बताना, तो इंजेक्शन के साथ आपने उसका क्या इलाज करना है और कौन सा इंजेक्शन कार आमदन रहेगा, तो इंशाल्लाह उसके ऊपर भी आपको वीडियो मिल जाएगी। एक दफ़ा मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि एक तो आपने जिस जानवर को खांसी है ना, उसके लिए आपने गर्म रोटी, गर्म गर्म जो आपका हाथ चले वो आपने इस्तेमाल करनी, या फिर बेसन की पिन्नी बना के आपने उसका इस्तेमाल करना है, जितना एक लड्डू होता है, ठीक होगा, मतलब 50 ग्राम की एक गोली बना के आपने ना उसका इस्तेमाल करना। नंबर 2 के ऊपर, अगर आपकी जानवर को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और आंखों से पानी निकल रहा है मौसम की चेंजिंग की वजह से, जिसमें में दर्द हुआ, तो आपने उसके लिए अलसी का इस्तेमाल करना है, ठीक होगा, मलट्ठी का इस्तेमाल करना है, कूजा मिश्री का इस्तेमाल करना है और गुड़ का इस्तेमाल करना है। ये मकदार मैंने आपको बता दी है कि आपने तमाम चीज़ें 100-100 ग्राम लेके उसको मिक्स कर लेनी है। एक खुराक आपने 100 ग्राम की देनी है, जिसको जानवर ना चाटना शुरू कर दे। अस्सलाम वालेकुम जी, अल्लाह हाफिज़।